खांसी और अस्थमा दमे को कम करने वाले, शांत करने वाले 10-10 पदार्थ कौन से हैं? ऋषि चरक एक सूत्र लिख रहे हैं। द्राक्षा अर्थात किशमिश, अमाया जंगी हरड़, अमालक अर्थात आंवला, पीपली दुरालबा अर्थात धामसा, श्रृंगी अर्थात काकड़ा शिंगी, कंटकारिका अर्थात छोटी कटेरी, वृश्चिर श्वेत पुनर्वा, पुनर्वा रक्त पुनर्वा, ये दो पुनर्वा होती है, एक रक्त एक सफ़ेद होती है, एक लाल होती है। तामल की बुई, ये 10 कासर अर्थात खांसी को हरने वाले, खांसी का नाश कर देते हैं, शांत कर देते हैं। अब अस्थमे का लिख रहे हैं। छठी अर्थात कचूर, पुष्कर मूल अर्थात पोहर मूल बोलते हैं इसको, अमलवेतस, एला अर्थात छोटी इलायची, हिंगू हींग, अगरू अगर, सुरसा तुलसी, तामल की बुमैलिका बोलते हैं इसको, जीवंती जीवंती को जीवंती कहते हैं, चांडा अर्थात चोक, ये 10 अस्थमा अर्थात श्वास रोग को नाश करने वाले होते हैं। चरक संहिता श्लोक 36-37 अध्याय 4।